ये चिकन टिक्का लावा पिज़्ज़ा रेडी हो गया। तो अब इसको निकालते हैं, डिश आउट करते हैं। देखिए माशाल्लाह कितनी ज़बरदस्त सी लेयर निकल रही है। तो देखिए कितना ज़बरदस्त और मज़ेदार सा चिकन टिक्का लावा पिज़्ज़ा रेडी हुआ है। तो आप मेरे चिकन टिक्का लावा पिज़्ज़ा की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट आएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, इसे शेयर करें।